गाइस हम लोग पापा को ये वाली बाइक कल फाइनली गिफ्ट कर रहे हैं। ये पापा की ड्रीम बाइक थी। पापा ने मेरे सारे सपने पूरे करे और हर किसी के पापा करते गाइस। मैं यहाँ तक अगर पहुँच पाया ना भाई, तो पापा ने उस टाइम मेरी पहली सुपर बाइक के लिए मुझे इतना हेल्प आउट करा था। 5 लाख रुपए उधार लिया था मैंने अपने पापा से पहली सुपर बाइक के लिए। रिटर्न कर दिए थे 1-2 महीने में। बट द थिंग इज गाइस, ये पापा का ड्रीम था और कल हम इस ड्रीम को ना कंप्लीट कर रहे हैं। पापा की पहली सुपर बाइक दिला करके उन्हें। रिएक्शंस खतरनाक होंगे, आई नो बहुत इमोशनल होने वाले हैं अगले 2-3 व्लॉग्स, क्योंकि पापा को ना बिल्कुल भी आइडिया नहीं है कि ये वाली बाइक मैंने उनके लिए बुक करा दिया। दिस बाइक हैज बीन बुक। मेरी भी बात हुई थी उपेंद्र भाई से, तो ये बाइक हम लोगों ने फाइनल कर दी गाइस। और कल के व्लॉग में पापा की न्यू